हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल आकांक्षा। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक सिंपल काढ़ा फॉर सर्दी खांसी। इसको बनाने के लिए हमें 6 से 7 तेज पत्ता चाहिए, 7 लौंग चाहिए और 10 से 12 ग्राम अदरक चाहिए। अब हम एक पैन लेंगे। अब हम इसमें 1.5 गिलास पानी डालेंगे। गैस को कर दीजिए ऑन और इसमें जो भी हमने आपको सामग्री बताई थी वो सब डाल देंगे। अदरक को हम ऐसे नहीं डालेंगे। अदरक को अब हम अच्छे से कूट लेंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे। तो अच्छे से बॉईल करेंगे। देखो जैसे कि इसमें बबल्स आ गए हैं, तो हम गैस को थोड़ा सा सिम कर देंगे ताकि ये आराम से इसके फ्लेवर्स लेता रहे। कि हमारा जो मिक्सचर है वो आधा रह गया है, तो ये तैयार हो गया है। इसको अब हम किसी चीज़ में छान लेंगे। हर सुबह खाली पेट गर्म पानी में 2 स्पून काढ़ा और 1 स्पून हनी मिक्स करके पीना है। सुबह शाम 2 बार पीने से बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। तो देखो तैयार है हमारा काढ़ा। है ना सिंपल रेसिपी। तो आप सब भी बनाइए और पाए अपनी खांसी में आराम।